हेलो दोस्तों। तो आज एक्चुअली हम लोग जा रहे हैं एक त्रिपुरा का बहुत अच्छा और देखने में बहुत सुंदर वाटरफॉल में। तो अभी जा रहे हैं हम लोग। और ये जूम कल्टीवेशन है। हेलो गाइस, तो एक्चुअली आज हम आए हैं झरने में, जो ये त्रिपुरा में उनकोटी डिस्ट्रिक्ट में है ये झरना। तो एक्चुअली हम आप लोगों को दिखाने आया हूँ आज झरना। तो एक्चुअली वहाँ पर झरना है नीचे, वहाँ पर ऊपर से आता है, वहाँ पर नीचे झरना। शायद आवाज़ सुनाई दे रहा है आपको, मुझे सुनाई दे रहा है, आप लोगों को सुनाई दे रहा है या नहीं सुनाई दे रहा है आपको मालूम नहीं है। लेकिन थोड़ी देर में जाएंगे, क्योंकि अभी वहाँ पर हम लोग खाना वगैरह पकाएंगे। जो सामान लेके आया खाने का सामान वो बना के फिर नीचे जाएंगे हम लोग। हम लोग भी बैम्बो सूट अभी ढूंढते जंगल में है बैम्बो सूट। चलो बैम्बो सूट ढूंढते। देखो ये पेड़, क्या पेड़ है मालूम नहीं है, देखने में बहुत सुंदर है। ढूंढते हैं बैम्बो सूट। कहाँ है बैम्बो सूट, कहाँ है? मिला है आपको? ये देखो चारों तरफ बैम्बो ही बैम्बो ही। देखो चारों तरफ बेम्बो ही बेम्बो, लगता है जैसे अंधेरा हुआ है। इतना बड़ा बेम्बो का बागान है वहाँ पर, पूरा बेम्बो का बागान वहाँ पर पूरा। अभी हल्की हल्की बारिश हो रहा है, हम लोग बेम्बो सूट लेके आ रहे हैं। अभी बारिश भी हो रहा है हल्का, तो चलते हैं हम लोग। अभी बारिश हो रहा है, ज़्यादा हो गया बारिश अभी। देखिए देसी तरफ से कैसे पीसते मिर्ची। खाना पक रहा है, खाना बना रहा है अभी। ये है बैम्बो सूट, बैम्बो पे घुसा के हम लोग पकाएंगे। ये बैम्बू कैसे सीखता है।
रहे हैं हम लोग झरना के यहाँ पर, तो चलते हैं। तो मेरे साथ अभी ये मीट तो बेम्बो में घुसा के पकाया हम लोग। देखिए चारों तरफ का व्यू कितना व्यू कितना बढ़िया है। ये व्यू चारों तरफ का व्यू। हम लोग अभी झरने के नीचे जा रहे हैं। अभी यहाँ पर इस तरफ जाके वो नीचे तक जाना पड़ेगा। तो अभी जा रहे हैं हम लोग नीचे घूम के। तो पहले इस तरह नहीं था, पहले रोड नहीं था। अभी गवर्नमेंट फंड अप्रूव करके अभी रोड वगैरह इस तरफ बना लेंगे। तो हम लोग वहाँ पर जाएंगे, घूम के इस तरफ घूम के वहाँ पर जाना पड़ेगा हम लोगों को। अभी भी नीचे जा रहे हैं हम लोग। अभी तक जा रहे हैं हम लोग, नीचे ही जा रही है। अभी तक नहीं पहुंचा है हम लोग झरने के पास। अभी नजदीक पहुंचने वाले हैं झरने के पास हम लोग। चलते जाओ झरने के पास। हम लोग अभी भी जा रहे हैं नीचे, अभी भी जा रहे हैं नीचे। पूरा नजदीक आ गया हम लोग। धीरे धीरे पानी हम लोग शॉर्टकट में जाएंगे। जा रहे धीरे धीरे जाओ, नहीं तो गिर जाओगे। धीरे धीरे जाओ। ओ बहुत बड़ी गला। नीचे धीरे धीरे जाओ, नीचे हम लोग आ गया नीचे। बारिश होगा शायद। एक्चुअली ये पानी है ना झरने से आ रहा है इस तरफ, तो वो ही जाने वाला है हम झरने को। इसकी वजह से थोड़ा स्टनबरी हो गया। ऊपर अभी कितने दूर है? अभी ऊपर चलते जाओ, ऊपर चल जाओ। जिधर भी देखो इधर भी बेम्बो ही बेम्बो है यहाँ पर। इधर भी देखो बेम्बो। बारिश होगा शायद, हल्का हल्का बूंदे बूंदे बारिश हो रही है। देखो एक्चुअली ये झरने का नाम है शिलचरा। चकमा कम्युनिटी वो लोग इस झरने का नाम शिलचरा बोलते हैं इसको। तो जो यहाँ का चीफ मिनिस्टर आया था तो तब इस वाटरफॉल का नाम रख दिया बुद्धो वाटरफॉल। तो अभी इसका नाम हो गया बुद्धो वाटरफॉल। तो मेरे दोस्त जितने भी आप लोग आना चाहते हो, देखना चाहते हो, आ सकते हो। यहाँ पर एक्चुअली नेशनल हाईवे से लगभग 5 किलोमीटर दूर है ये झरना। तो आप चाहे तो आ सकते हो। अभी लो आप आखिरकार हम लोग पहुंच गया झरने के पास, पहुंच गए हम लोग। देखो बड़े बड़े कितने वाला बड़े बड़े पत्थर है। तो ये देखो तो देखो आखिरकार हम लोग पहुंच गए। तो इतना बड़े बड़े पत्थर यहाँ पर, बहुत बड़े बड़े पत्थर यहाँ पर।
देखो कितना बढ़िया। ये लगभग 21 फीट होगा ये। तो ये बेम्बो सूट अभी तो झरना के नीचे आप भी रह सकते हैं। देखो ऊपर ढलान है, वहाँ पर नीचे रह सकते हो आप। देखो रह सकते हो, ऊपर ढलान है। आज यही ख़त्म करते हैं मेरा वीडियो। तो आज मेरा वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक और शेयर और सब्सक्राइब जरूर करना, और कैसा लगा जरूर कमेंट करना। ओके, आज के लिए इतना, बाय बाय। ओके, सी यू।